हाँ जी दोस्तों, आज हम नया पीसी असेंबल करने जा रहे हैं जिसका सामान हार्डवेयर पार्ट्स आप देख रहे हो, जो कि कोर i5 10th जनरेशन का प्रोसेसर है। ये है SSD रैम, ये है रैम XPG रैम जो कि 8 GB की है। ये है ग्राफिक कार्ड 2 GB असूस का ग्राफिक कार्ड है। ये 1 TB हार्ड डिस्क है। ये है मदरबोर्ड, असूस का मदरबोर्ड है जिसको मैं बेसिकली गेमिंग पर्पस के लिए यूज़ करने जा रहा हूँ। हम इसे मैं असेंबल करूँगा, तो आगे देखते हैं। हाँ जी दोस्तों, मेरे पास 17 इंची फ्रंटेक की LED है जो एज ए मॉनिटर यूज़ करूँगा। आइए इसकी हम अनबॉक्सिंग देखते हैं। ये है इसकी वायर, पावर केबल एंड VGA केबल। आप देख रहे हो, इसे कहते हैं VGA केबल और इसे बोलते हैं पावर केबल। जो VGA केबल है, ये इसके डबल साइडेड पिन होते हैं या ड्यूल साइडेड होती है। ये देखो आप, दोनों साइड इसे मेल कहते हैं क्योंकि दोनों साइड पिन है, इसे कहते हैं मेल। आगे हम निकालते हैं स्क्रीन। ये इसका स्टैंड है और ये है वो स्क्रीन। ये है 17 इंची LED स्क्रीन मॉनिटर। देखते हैं, अब हम सीखते हैं इसे असेंबल कैसे करना है। इसको असेंबल करने के लिए सबसे पहले आपने इसको सेफ हैंड पकड़ना है ताकि इस पर दबाव ना आ सके। तो ये देखो, इसके नीचे ये जो लॉक है, ऐसे डाल दो तो ये इसका स्टैंड बन गया। ये देखो, ठीक है। अब जो ये केबल है, इसे भी हम अटैच करेंगे LED मॉनिटर के साथ। वो हम करेंगे ऐसे। ये तो बेसिकली है चीज़ है जो सभी को मालूम होता है। ये देखो, मैं आपको बता दूं, इसमें 2 पोर्ट है, एक HDMI पोर्ट है और एक VGA पोर्ट है, और इस साइड पावर पोर्ट है। ये जो आप देख रहे हो, इसमें पावर पोर्ट है। आगे हम देखते हैं अनबॉक्सिंग ऑफ कैबिनेट, जिसे हम कंट्रोल यूनिट बोलते हैं। ये है ये देखो, इसके वायर्स है जो आप देख रहे हैं नीचे।
इसके बीच वायर्स जो हम कनेक्ट करेंगे मदरबोर्ड के साथ। ये है इसकी पावर फैन, ये है इसकी CPU फैन की पावर। अनबॉक्सिंग ऑफ ASUS मदरबोर्ड। ये मदरबोर्ड है और इसमें की SATA केबल जो हमें मदरबोर्ड के साथ मिलती है। और ये इसकी बैक साइड पैनल, ये इसकी कॉपी और ये मदरबोर्ड की ड्राइवर की CD। सबसे पहले जब भी हमने मदरबोर्ड पर को कनेक्ट करना है, डिवाइसेस लगाने हैं स्लॉट्स पर, तो हमें क्या है भी सबसे ध्यान रखना है, इसे सेफ हम रख दें। इसके बाद ये जो है ये है प्रोसेसर स्लॉट, यहाँ पर हमारा प्रोसेसर अटैच होता है। ये है, ये दो है, ये है रैम स्लॉट, ये है VGA कार्ड स्लॉट, इसे बोलते हैं CMOS। ये है पावर सप्लाई का कनेक्टर लगता है जहाँ पर, और ये जो है पिन्स है इसमें हमारे USB अटैच होते हैं, और इसमें हमारे पावर ऑन ऑफ ये जो कैबिनेट के फ्रंट बटन होते हैं वो इसमें अटैच होते हैं। ये आ गया हमारा बैक पैनल जहाँ पर PS माउस लगा सकते हैं हम। ये आ गया HDMI, ये VGA, और ये आ गया USB, और ये हमारा लैंड कार्ड, और ये है ऑडियो स्लॉट्स। यहाँ पर हम ये जो है यहाँ पर हम कैबिनेट के फ्रंट के USB कनेक्शन होते हैं उसे अटैच कर सकते हैं।